वक्त, आपके ख्याल में ये काउंटर, व्हाट डिड इट रिप्रेजेंट, क्या ये चीज रिफ्लेक्ट करता है? जिंदगी का वक्त तो कम हो रहा है, लेकिन और क्या चीज सिग्निफाई करता है? जी, ऑक्सीजन. ये रिफ्लेक्ट करता है हाउ मेनी इमरजेंसीज टेक प्लेस. हर 15 सेकंड में एक इमरजेंसी हो रही है. लोग बहुत कहते हैं कि वक्त पैसा होता है, बट वक्त पैसे से ज्यादा जिंदगी होती है, लाइफ. और हम लाइफ को अप्रिशिएट नहीं करते. एक साल को अगर आपने अप्रिशिएट करना हो, यू शुड आस्क अ स्टूडेंट हु हैज फेल्ड हिज फाइनल एग्जाम. इफ यू वॉन्ट टू अप्रिशिएट वन मंथ, आस्क अ प्रेग्नेंट वुमन. इफ यू वॉन्ट टू अप्रिशिएट वन आवर, एंड आई एम श्योर ऑल ऑफ अस कैन रिलेट टू दैट, हम सब हुआ है कि हम खाने का इंतजार कर रहे हैं और एक घंटा तक आपका फूड डिलीवरी नहीं हो रही, और अगर हमने एक मिनट का हम अप्रिशिएट करते हैं, तो हम ये सोचें कि जब हम जहाज को एक मिनट से लूज कर लेते हैं, मिस कर जाते हैं. सो माई नेम इज अहमद जलाल. मैं एक ऑर्गेनाइजेशन है जो वंडरफुल ऑर्गेनाइजेशन बाय द नेम ऑफ अमन फाउंडेशन, जिसके बहुत से कारकुन इस यूनिफॉर्म में आप लोगों की, कराची की खिदमत करते हैं और आप लोगों को और कराची को सेफ रखते हैं. बट मैं सबसे पहले शुरू करूंगा, स्लाइड नेक्स्ट वन. आई विल स्टार्ट फ्रॉम द स्लोप्स ऑफ माउंट किलिमंजारो इन अफ्रीका. 2007, एज यू कैन सी, आई वॉज मच यंगर एंड आई वॉज ऑल्सो मच थिनर. एंड आई वॉज क्लाइंबिंग द माउंटेन. सुबह सुबह 1 बजे हम सुबह उठे, 3 बजे हमने शुरू किया, और फाइनल असेंट इज वेरी वेरी टफ. और हम चलते ऊपर जा रहे थे, इट्स लाइक अ कॉन्स्टेंट ग्राइंड, इट्स लाइक अ 45 degree इंक्लाइन. और आपको रात हो रही होती है, आपको कुछ सामने नजर नहीं आ रहा होता, और आप कॉन्स्टेंटली, आपको सिर्फ बत्तियां नजर आ रही होती हैं, और आप ऊपर जा रहे होते हैं. एंड देन आई गॉट टू दिस प्लेस कॉल्ड गिलमेंस पॉइंट एट 6:30. एंड द होल अफ्रीकन सवाना इज एक्चुअली लिट अप, एंड यू कैन सी एज फार एज पॉसिबल. I still continued further and I managed to get to the top of the mountain. But jab main mountain ke top pe pahuncha to ek bahut hi common cheez hoti hai jise kehte hai altitude sickness, pulmonary edema. I suffered from it. Mujhe headache bahut sakht hua aur fatigue, complete loss of energy, complete loss of energy. Uska ek hi tarika hai, hal hai, aur wo ye hai ki aap jaldi se jaldi niche aa jaye. But how do you come down? Those who do mountaineering know it's actually more risky going down a mountain than actually going up a mountain. And I was stuck at top of a mountain in a very difficult place. Time was running out. So what do I do? Enters in that situation this gentleman by the name of Adami, who's my guide. So he basically comes to my rescue. He takes my pulse. He gives me water. Aur phir wo apne saath mujhe yun karke pakadta hai. And we literally run down the mountain. Literally we do that. And it's quite risky because you can easily, if you don't have control of your body, you can easily fall. But he managed to do that usne kafi achhi tarike se mujhe leke gaya. 4 ghante tak main niche pahunch gaya. Once I reached the ground, to the camp, then what he said is that if you're not feeling well, he took out a wheelbarrow. He said, I'm going to put you in a wheelbarrow and I'm going to take you down 17 kilometers on that wheelbarrow. Now, I was shattered at that time. I was very exhausted. But the sight of running down, going down, getting all bumpy on the wheelbarrow was something so unpleasant. Ke phir maine kaha ki yaar, I'll take the courage and I'll walk down the mountain. So wherever you are, whether you are in Karachi or you are in Africa, your life can end up in danger. And even in the bustles of Karachi, same thing can happen. So there are people like Adami who in Karachi, these are the paramedics of Aman, these are the workers at JPMC, ED ambulance drivers, Chippa ambulance drivers, who are making your life safe. And they are experts in that field.
Dr. Simi Jamali would know better, in an accident, within a few minutes, the chances of survival can go down to 35%. So each minute matters a lot. Next. So this is based on our own research around emergency medical care. Roughly, har saal, har din 4,000 hospital runs hoti hain, roughly. Jin mein se takriban sirf 830 aisi hain jo serious life threatening hoti hain, but they don't get catered by a proper ambulance service. 830 aisi hain. Iske alawa hame pata hai ki rush bahut hota hai. Hum aa rahe the yahan pe raste mein, so there was so much of rush, but also the right of way people don't give right of way to an ambulance, and as you know, each and every minute matters. Iske alawa हमारे पास बहुत एम्बुलेंसेज हैं. अमन की एम्बुलेंस है, ईदी की एम्बुलेंस है, चिपा की एम्बुलेंसेज हैं, मगर हमारा एम्बुलेंस सिस्टम इंटीग्रेटेड नहीं है. चंद बार बहुत जगहों पे बहुत ज़्यादा एम्बुलेंसेज आ जाती हैं, चंद बार जहाँ पे पहुँचना होती है वहाँ पे कोई भी नहीं पहुँच सकता, और इनकी एमरजेंसी मेडिकल सर्विस के साथ इनका कोई कनेक्टिविटी ज़्यादा नहीं है. सो हमारे यहाँ ये चीज़ एक चीज़ लैकिंग है. ये है अमन एम्बुलेंस. माशाल्लाह से हमने आज तक 955,000 लाइफ सेविंग इंटरवेंशंस की हैं. समथिंग आई एम वेरी प्राउड ऑफ कि हमारे एम्बुलेंसेज में 150 बेबीज हैव बीन बॉर्न. आपको पता है कराची में कभी वीआईपी का टूर लग जाता है, कभी कुछ हो जाता है, सो उसमें रास्ते ही में 150 बेबीज हैव बीन बॉर्न. एंड समटाइम द पेरेंट्स आर सो एक्सटैटिक कि वो जो है हमारे पैरामेडिक के नाम पर, अगर बेटा हो तो पैरामेडिक के नाम पर वो अपना बच्चा को रख देते हैं. हमारे इसके अलावा ठट्टा और सजावल में भी हमने एम्बुलेंस सर्विस शुरू की है, जहाँ पे अबाउट 63% ऑफ द पीपल हु आर सर्व्ड आर मोस्टली मदर्स एंड चिल्ड्रन. ये जो एम्बुलेंस सर्विस है इसका एक नर्वस सिस्टम है जो कि है कमांड एंड कंट्रोल. यहाँ पे सारी की सारी कॉल्स आती हैं, और यहाँ पे एक वायरलेस सिस्टम है और एक ट्रैकिंग सिस्टम है जिसके थ्रू तमाम के तमाम एम्बुलेंसेस को हम कंट्रोल करते हैं और डायरेक्ट करते हैं. और यहाँ के जरिए, इधर से कॉल के जरिए, इवन अगर इमरजेंसी में हो तो दे कैन, कोई अगर अटेंडेंट हो, दे कैन गिव एडवाइस टू दैट अटेंडेंट एंड हाउ टू सेव द लाइफ ऑफ द पर्सन और हाउ टू अटेंड टू इट. सो मैं इस वक्त आपको ना सिर्फ इस कॉल सेंटर में ले जाऊँगा, बल्कि उन लम्हों, उन मोमेंट्स में एक कॉल की रिकॉर्डिंग के जरिए, जहाँ पर एक इमरजेंसी अटेंडेंट एक पेशेंट के अटेंडेंट को को से बात कर रही है. करीमाबाद के पास एक्सीडेंट हुआ, जल्दी एम्बुलेंस. करीमाबाद किस तरफ हुआ है? करीमाबाद से जो ब्लॉक पुल की तरफ जो रोड जा रहा है ना, यूनिवर्सिटी वाला, वहाँ पर जल्दी से यूनिवर्सिटी की तरफ जाते हुए आप बता रहे हैं एक्सीडेंट हुआ है करीमाबाद से यूनिवर्सिटी की तरफ. ठीक है, मैंने एम्बुलेंस रवाना करवा दी है. अपना नाम बताइए सर. बताइए. अब्दुल गफार. ठीक है, मैंने एम्बुलेंस भिजवा दी. वकास साहब, किस तरह से हुआ एक्सीडेंट और कितने अफराद जख्मी हैं? ये एक ही बंदा और बाइक से गिरा है. बाइक से गिरे हैं. अंदाजा नंबर बता सकते हैं इनकी? ये तकरीबन 18-19 साल हो. होश में दिख रहे थे? होश में नहीं है, जल्दी से भेजा है. मैं इनकी मदद करना चाह रही हूँ. सांस ले रहे हैं? जी जी, सांस आ रही है. इनके पास जाइए, आप इनकी मदद करने का तरीका बता रही हूँ. इनके पास आ जाइए ताकि मैं इनकी मदद कर सकूँ. किसी चीज के अंदर फंसे हुए तो नहीं है? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं. ठीक है, आप बेहोश बता रहे हैं. इनको चोटें आई हैं क्या? जी खाली मुंह पे चोट आई है. खून निकल रहा है सर वहाँ से? जी जी, खून निकल रहा है. आपके पास कोई साफ कपड़ा है? कोई तो उसमें पहले कपड़ा दीजिए, और जहाँ से खून निकल रहा है सर वहाँ दबा के रखिएगा. एक दफा मुझे इनकी सांस चेक करवा दीजिए. सांस है, सांस है. अपना कान मरीज के नाक और मुंह के दरमियान रखिए और ये चेक कीजिए. सांस ले रहे हैं मरीज, इनको मूवमेंट नहीं करवाइएगा. आराम से हालत में रखें. ठीक है, और लोग मना कर दीजिएगा कि अभी इनको खाने पिलाने में कुछ भी नहीं दीजिए. हमने बहुत सही आपके पास, बहुत शुक्रिया आपने इनकी मदद की. दिस इज जस्ट अ स्टोरी ऑफ यू नो द हार्ड वर्किंग पीपल बोथ इन द फील्ड्स, जो हमारे इस वर्दी को पहनते हैं, बल्कि दफ्तर में, जो कि डेली दे आर लिटरली सेविंग लाइव्स. एंड दैट गिव्स मी माय ह्यूमिलिटी कि नो मैटर व्हाट आई डू, इट विल नेवर बी इक्वल टू व्हाट दीज यंग मेन एंड वुमेन आर एबल टू अचीव. ये है अमन एम्बुलेंस.
There are three types of ambulances. इसमें दे आर फुली इक्विप्ड एज यू कैन सी. इसमें डिफिब्रिलेटर है, स्ट्रेचर है, सक्शन मशीन है. एंड देन द हाइस्ट लेवल ऑफ एन एम्बुलेंस सर्विस इज अ कार्डिक लाइफ सपोर्ट यूनिट जिसमें कार्डिक मॉनिटर्स भी होता है. लास्ट ईयर हमने तकरीबन 29 CPRs किए थे जिसमें लोगों की हार्ट बीट स्टॉप हो गई थी और उनको पैरामेडिक्स ने रास्तों में CPR देके उनको रिवाइव कराया था. सो दीज आर द थिंग्स दैट वी हैव ऑन द रोड एंड दैट इज वॉट इज कीपिंग कराची सेफ एंड कीपिंग लाइव्स ऑफ पीपल लाइक योरसेल्फ एंड माई सेल्फ सेफ. बट हमारे चैलेंजेस बहुत हैं. सबसे पहले चैलेंज है ट्रैफिक कंजेशन. दैट्स द वेरी बिग चैलेंज. राइट ऑफ वे लोग नहीं देते. नंबर टू चैलेंज, एंड दिस इज नॉट वेरी वेल नोन, इज द वायलेंस दैट दीज हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स फेस. 30% ऑफ एम्बुलेंस स्टाफ फेस वर्बल अब्यूज, 14% ऑफ देम फेस फिजिकल अब्यूज. हमारे किडनैप, हमारे एम्बुलेंस स्टाफ हैव बीन किडनैप्ड, समटाइम्स दे हैव बीन बीटन. 63 टाइम्स दे हैव बीन टेकन टू अ प्लेस ऑन गन पॉइंट. जब अब्बास टाउन का एक अटैक हुआ था, एक बॉम्ब हुआ था, देर वॉज एन अटेंडेंट हु वॉज विद अ जख्मी पेशेंट एंड ही वॉज इन साइड द एम्बुलेंस एंड द एम्बुलेंस गॉट स्टक इन ट्रैफिक. सो फ्रॉम इन साइड द एम्बुलेंस दे स्टार्टेड फायरिंग आउटसाइड एट द रश एट द ट्रैफिक इन ऑर्डर टू मेक इट मूव. सो ये वायलेंस अगेंस्ट हेल्थ केयर रिस्पॉन्डर्स इज अ बिग चैलेंज. द थर्ड एरिया इज सस्टेनेबिलिटी ऑफ लार्ज स्केल ऑपरेशन. जस्ट टू गिव यू अ पर्सपेक्टिव, दीज एम्बुलेंसेज हैव यू सीन कॉस्ट अ लॉट ऑफ मनी, अबाउट 7 to 8 million रुपीज ऑफ ईच ऑफ देम टू सेट इट अप एंड टू ऑपरेट. दे आर वेरी वेरी एक्सपेंसिव टू डू दैट. बट मोर देन दैट, द बिगेस्ट चैलेंज दैट वी हैव इज दैट कराची नीड्स अबाउट 200 एम्बुलेंसेज. अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हर लाख बंदे के ऊपर एक एम्बुलेंस होनी चाहिए. बट अनफॉर्चुनेटली इस वक्त कराची में 3 लाख बंदों के ऊपर एक एम्बुलेंस है. एज अ रिजल्ट दे आर शॉर्टेज ऑफ ह्यूज नंबर ऑफ एम्बुलेंसेज. हमारे जो टारगेट रिस्पॉन्स टाइम है, इट शुड बी 12 मिनट्स, बट अनफॉर्चुनेटली बिकॉज ऑफ नॉन अवेलेबिलिटी ऑफ दीज एम्बुलेंसेज इट हैज गॉन अप ऑल द वे टू 18 मिनट्स एंड इवन मोर इन सम टाइम्स ऑफ इन सम केसेज. एंड एज यू नो ईच मिनट मैटर्स अ लॉट. सो यू नो द प्रॉब्लम दैट वी हैव फेस, ये एक सिस्टमैटिक प्रॉब्लम है. ये अमन का मसला नहीं है, ये ईदी का मसला नहीं है, ये गवर्नमेंट भी का अलग मसला नहीं है. ये हम सबको मिल के, इंडिविजुअल्स को, ऑर्गेनाइजेशंस को और गवर्नमेंट को मिल के सॉल्व करना चाहिए. सो व्हाट इज इट दैट वी कैन डू? सबसे पहले आई थिंक गवर्नमेंट शुड फंड सम ऑफ दीज एम्बुलेंसेज, शुड प्रोवाइड मोर सर्विस. बिकॉज अगर वो अच्छी एम्बुलेंसेज होंगी, एट क्वालिटी होंगी, दैट बेसिकली मीन्स इज के लोगों की जानें ज़्यादा बच सकती हैं. दूसरी बात है, गवर्नमेंट शुड क्रिएट अ यूनिफाइड सिस्टम टू ब्रिंग ऑल द एम्बुलेंस ऑपरेटर्स टुगेदर टू मेक द सर्विस मोर एफिशिएंट, टू मेक इट मोर ऑप्टिमम. ऑर्गेनाइजेशंस, व्हाट कुड दे डू? दे शुड फंड सम ऑफ दीज एम्बुलेंसेज. बट वेरी इंपॉर्टेंटली, हर ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए कि वो CPR ट्रेनिंग दे अपने तमाम एम्प्लॉयज को, ताकि किसी सूरत में उनके जो एम्प्लॉयज हैं, जो भी कहीं पर भी हैं, दे कैन प्रोवाइड एज अ मेडिकल एमरजेंसी रिस्पॉन्स स्ट्रेट अवे. What can you do? First of all, please give right to an ambulance. अगर उसमें कोई है या नहीं है, अगर उसकी सायरन चल रहा है, आप उनको रास्ता दें ताकि वो अपने मंजिल मकसूद तक पहुंच जाए. दूसरी बात यह है, अगर कोई इंसिडेंट होता है, वेट फॉर पैरामेडिक स्टाफ, वेट फॉर मेडिकल एक्सपर्ट्स. अ लॉट ऑफ द टाइम्स सम ऑफ द केसेस आर मेड वर्स बाय द वे पीपल आर लिफ्टेड and then they are transported to the hospital. There are very famous cases where people were in accidents, jahan pe accidents mein unko itna zyada nuksan nahi pahuncha, but when people in good intention unko uthaya aur unko transport karne ki koshish ki. So let's give the experts, the paramedics, the staff, the right to be able to do that. Lastly, I want to go to the azim hasti of Edi saab, in whose paths we who trailblaze before us and whose path we follow. And I think it is a true to his legacy that all of us, whatever organization, as individual, as Pakistanis, as Karachiites, he was a great son of Karachi, of not only Karachi, that we are Karachiites were proud of, but the whole world, the whole Pakistan is proud of, ke hum unke jo is maqsad ko aage se aage tak le jaye.
एंड लास्ट आई वुड गो बैक टू द सेम काउंटर जस्ट टू रिमाइंड यू हाउ मेनी मेडिकल इमरजेंसीज टुक प्लेस व्हाइल्स वी वर हियर 59 ऑलमोस्ट गेटिंग अप टू 60 लेट दिस काउंटर बी अ रिमाइंडर of the duty of the service that we have of lives at risk the need for more life saving ambulances and the need for an integrated emergency response system aapka bahut bahut shukriya thank you very much ड्रॉप टू 12 एट होम एंड वी वर लाइक क्या हो गया समझ में नहीं आ रहा पहली दफ़ा लाइफ में हुआ शी यूज टू लिव अब्रॉड तो अब पूरा शहद की बॉटल उनके मुँह में डाल दी कुछ नहीं हो रहा अमन फाउंडेशन की एम्बुलेंस आई द पैरामेडिक्स केम उन्होंने फ़ौरन वो अपना जो इमरजेंसी किट है उसमें से 6 इंजेक्शंस निकाल के लगाए एंड देन वी टुक हर टू द हॉस्पिटल तो रास्ते में शी सर्वाइव्ड ओनली बिकॉज ऑफ दिस बिकॉज द पैरामेडिक्स वॉज देयर एंड उनको जो इंजेक्शंस लगे अदरवाइज वो तो हॉस्पिटल तक क्या कुछ हो चुका होता कोलैप्स हो जाता है वॉट एवर आई डोंट नो तो दिस वॉज रियली अप्रिशिएट आई मस्ट अप्रिशिएट के दिस थिंग हैपेंड एंड इस तरह के बहुत सारे इंसिडेंट्स होते होंगे थैंक यू सो मच बहुत बहुत शुक्रिया आपका जी मैं इसी से रिलेटेड आपसे कुछ रिक्वेस्ट ही करना चाहती हूँ एक तो जैसे हमें कुछ जैसे हम हमारी बहुत सी कंपनीज हैं जो इतने एड्स बनाती हैं तो मीडिया जितना स्ट्रॉन्ग है तो हमें थोड़ा सा एड के तौर पे हमें फ़र्स्ट एड की ट्रेनिंग देनी चाहिए कि हम थोड़ा बहुत इसको फ़र्स्ट एड कर सकें जैसे आप कह रहे हैं कि पेशेंट को उठाएं नहीं आप और मूव ना करें तो काइंडली मीडिया भी उसमें पार्टिसिपेट करें ताकि ये इस तरह के छोटे छोटे ऐड बना दें कि जी किस तरह आपने किसको बर्न्स को किस तरह करना ये फर्स्ट एड की ट्रेनिंग ज़रूरी कर दें अच्छा हमने लास्ट वीडियोस ऑन मीडिया स्केल पे अच्छा ग्रेट बिकॉज हमने लास्ट ईयर डोलमेन मॉल में काफ़ी जगहों पे एक दिन बर्न की क्या होता है जब आपको बर्न होता है तो लोग पानी आप उसके ऊपर रनिंग वाटर डालें नीम सो यू नो सिंपल थिंग्स हमने इस तरह की एक अमन फाउंडेशन ने किया था इस तरह का ठीक ये देखें एक हमने इदारा बनाया है और उसका एक सिस्टम और प्रोसेस बना लिया है हम इस डिस्कशन में हैं गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ कि ये इसको डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में लेके जाया जाए सो इस वक्त हमारी उनसे बातचीत चली है टंडू मोहम्मद खान और बदीन में और फिर इंशाल्लाह उसके बाद बाकी डिस्ट्रिक्ट्स में लेके जाएंगे सो आई थिंक उनके वहाँ पे वो कोशिश भी कर रहे हैं और हम भी उनके साथ कोशिश कर रहे हैं कि गवर्नमेंट के साथ पार्टनरशिप के जरिए कर सकें हमें चाहिए होते लोकल पार्टनर्स एक चीज़ को एक्सपैंड करने के लिए अगर देयर आर अदर लोकल पार्टनर्स हु आर विलिंग टू पार्टनर विद अस वी आर मोर देन वेलकम टू गो टू अदर डिस्ट्रिक्ट्स एज वेल थैंक यू सो मच मिस्टर अहमद प्लीज गिव इट अ वन मोर टाइम फॉर मिस्टर अहमद जलाल थैंक यू सर थैंक यू सो मच थैंक यू